जैसा कि गाइस आप सबने पार्ट 6 में देख लिया था कि हमने हमारे ट्रैक्टर में कर दिए थे कलर। अब पार्ट 7 की शुरुआत हमारे ट्रैक्टर के यू पाइप बनाने से होती है और इस तार की साइज को हम हमारे म्यूजिक सिस्टम से नाप ही लेते हैं कहीं। और ये रहा हमारे ट्रैक्टर का म्यूजिक सिस्टम जो हमारे ट्रैक्टर में मॉन्स्टर लुक देगा। और एक साइड से तार नमा के दूसरी साइड का भी नाप ले ही लेते हैं और लग जाते हैं दूसरी साइड का भी तार नमाने। और तार नमाने में तार पूरा टूट ही जाता है और टूटे हुए तार को ले आते हैं हम हमारे वेल्डिंग वाले के पास, क्योंकि यही जोड़ सकता है अब इस तार को। और फिर दूसरी साइड भी लगवा लेते हैं इसमें टाका, क्योंकि थोड़ी सी वेल्डिंग करवाएंगे तो अगली बार स्टैंड करते समय वेल्डिंग उकड़ जा सकती है। और फिर बन के तैयार हो जाता है हमारा यू पाइप। लोग अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। बोलिए जय श्री सीताराम।